मेरा धनुष है, धनुष अश्वत्थामा का, जिसकी प्रत्यंचा खुद द्रोण ने चढ़ाई। आज जब मैंने दुर्योधन को देखा निशस्त्र दीन आंखों में आंसू भरे, तो मैंने मोड़ दिया अपने इस धनुष को। उछले हुए सांप सा भयावह किंतु शक्तिहीन मेरा धनुष है ये। जैसे ये मेरा मन किसके बल पर लूंगा मैं प्रतिशोध पिता की निर्मम हत्या का। भयानक इस वन में भी भूल नहीं पाता हूं मैं, कैसे सुनकर युधिष्ठिर की वो घोषणा कि अश्वत्थामा मारा गया। शस्त्र रख दिए गुरु द्रोण ने रणभूमि में, उनको थी अटल आस्था युधिष्ठिर की वाणी में। पाकर निहत्था उन्हें पापी दृष्टद्युम्न ने, अस्त्रों से खंड खंड कर डाला। भूल नहीं पाता हूं मैं, मेरे पिता थे अपराजय, अर्ध सत्य से ही युधिष्ठिर ने उनका वध कर डाला। उस दिन से मेरे अंदर भी जो शुभ था, जो कोमलतम था, उसकी भ्रूण हत्या युधिष्ठिर के अर्ध सत्य ने कर दी। धर्मराज होकर वे बोले नर या कुंजर, मानव को पशु से पृथक नहीं किया उन्होंने। उस दिन से मैं भी हूं पशु मात्र, अंध बर्बर पशु। किंतु आज मैं भी हूं भटक गया एक अंधी गुफा में। गुफा ये पराजय। दुर्योधन सुनो, सुनो द्रोण सुनो, मैं ये तुम्हारा अश्वत्थामा, कायर अश्वत्थामा शेष हूं अभी तक, जैसे रोगी मुर्दे के मुख में शेष रहता है गंदा कफ बासी थूक, शेष शेष अभी तक शेष।